हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नरेश और स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल रॉक में। आज की वीडियो में हम रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बहुत मेहनत करता हूँ दोस्तों आपके लिए। तो एक लाइक ज़रूर करना दोस्तों। रूबिक्स क्यूब बनाने से पहले आपका लक्ष्य क्या होगा? आपको प्लस बनाना है, ठीक है। 2 लेयर तक कोई एल्गोरिदम नहीं लगता दोस्तों, लगता है तो सिर्फ लॉजिक लगता है, क्योंकि आपको दिमाग लगाना है कौन सा पीस कहाँ पे लगेगा। सबसे डिफ़िकल्ट तीसरी लेयर ही होती है दोस्तों, क्योंकि उसको आप बिना एल्गोरिदम के सॉल्व नहीं कर सकते। इसमें कोई कंप्यूटर साइंस नहीं दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा आप 2 दिन में सीख जाओगे। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि हमारा नया चैनल है और नया चैनल को ग्रो होने में बहुत टाइम लगता है दोस्तों। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। देखिए दोस्तों, प्लस हमारा बन चुका है। अब बारी है कॉर्नर पीस को सेट करने की। सबसे पहले तो आप प्लस ही बनाएंगे दोस्तों, आसानी रहती है प्लस बनाने के बाद में पीस को सेट करने में। तो फाइनली पहली लेयर बन चुकी है दोस्तों हमारी। देखिए हमें टी मिल चुका है, यहाँ पर भी टी है और यहाँ पर भी टी है, मतलब सब जगह टी होगा। अभी बीच की पीस ये सेट है, अभी बीच की पीस दूसरी आपको सेट करना पड़ेगा।
तो फाइनली दूसरी लेयर भी बन के तैयार हो चुकी है दोस्तों हमारी। यहाँ पर भी आपने प्लस बनाना है दोस्तों। एक एल्गोरिदम है, अगर हमें वो एक बार लगानी पड़ेगी, आपको शायद 3 बार लगानी पड़ेगी दोस्तों। एक स्क्रीन पे आपको दिख रही होगी, तो हम प्लस पे आ जाएंगे एक बार लगाते ही, क्योंकि हमें सीधी लाइन मिल चुकी है। आपके केस में क्या होगा, एक तो एल मिलेगा, एक तो फिर एक डॉट मिलेगा, तो आपको ऐसे ही पकड़ना है। ठीक है दोस्तों। प्लस बनाने के बाद में आपको आगे उनके कलर भी मैच करवाने, जैसे कि ये है और ये। क्यूब को आपको पकड़ना कैसे, जैसे हमने पकड़ा है वैसे आप पकड़ना है, आपने भी पकड़ना है। एक आपके सामने एक आपके साइड में होना चाहिए दोस्तों, और ये एल्गोरिदम लगाना है। अब आपके सभी मैच हो जाएंगे दोस्तों। देखिए अभी बारी है कॉर्नर पीस को सेट करने की। इनकी डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि ये सही जगह पे नहीं है। तो ये एल्गोरिदम आप जब भी एक बार लगाओगे, एक पीस आपकी सही जगह पे आ जाएगी। ठीक है दोस्तों। क्यूब को आप कैसा भी पकड़ सकते हैं, कोई इसमें टेंशन वाली बात नहीं है। देखिए दोस्तों, एक पीस हमारी सही जगह पे आ चुकी है, और उसको लेफ्ट साइड में रखना है, और यही एल्गोरिदम लगाना है आपको। अभी भी नहीं हुआ दोस्तों, एक बार और लगाएंगे हम। सब गलत है, ये आपके सामने होना चाहिए दोस्तों सही पीस। देखिए दोस्तों, अब सॉल्व हो जाएगा क्यूब एक ही एल्गोरिदम में। अगर पीला कलर अगर पीला कलर आपके साइड में, तो 2 बार लगेगी दोस्तों एल्गोरिदम। अगर आपके सामने, तो 4 बार लगेगी। ठीक है दोस्तों। आइए लगाते हैं। 1 2 लग चुका है दोस्तों हमारा। नीचे आपने ध्यान नहीं देना है दोस्तों, वो अभी ठीक हो जाएगा। एक बार इसको टर्न करेंगे, फिर से 4 बार लगेगी दोस्तों सामने, क्योंकि R-D-R-D ये एल्गोरिदम है दोस्तों, और ये हमारा बन के तैयार हो चुका है दोस्तों। क्यूब हमारा बन के तैयार हो चुका है दोस्तों। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस लेयर को क्या बोलते हैं। आप एल्गोरिदम को नोट कर सकते हो दोस्तों। इस लेयर को बोलते हैं दोस्तों F। ऐसा घुमाओगे F, अगर उल्टा घुमाओगे F'। ठीक है दोस्तों। और इसको बोलते R, इस वाली लेयर को R बोलते। ऐसा घुमाओगे तो R'। ठीक है दोस्तों। और इस लेयर को बोलते U। अगर आप ऐसा घुमाओगे तो U, अगर उल्टा घुमाओगे तो U'। ठीक है दोस्तों। अगर 2 बार इधर घुमाओगे तो U2। और इस लेयर को L बोलते दोस्तों। ठीक है। अगर नीचे घुमाओगे तो L'।
सबसे आखिरी लेयर दोस्तों इसको बोलते हैं डी। इधर घुमाओगे डी डैश। ठीक है दोस्तों, इतना सा एल्गोरिथम है, आपको याद करना है। आप नोट भी कर सकते हो दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। बहुत मेहनत करता हूँ दोस्तों, और माफ़ करना बैकग्राउंड साउंड के लिए, क्योंकि कॉपीराइट की वजह से